दोस्तों, बिल्लू बता रहा था कि प्रयागराज की जलेबी बड़ी फेमस है। अब आप लोग कमेंट में बताओ मुझे और कहाँ जाना चाहिए। वाह, क्या टेस्ट है भाई। मजा आ गया। थोड़ा दही डालना भाई। तो दोस्तों, जलेबी खा के निकल आए हैं प्रयागराज की गलियों में। आज दोनों भाई फुल धूम मचाएंगे। दोस्तों, इस समय संगम का नजारा ही कुछ और है, मन ही शांत हो जाता है। जय गंगा मैया।